जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज आपको पी एस स्कॉर्पियन एस सी चेक करवाते हैं। मैक्सिमम 3 बार, ठीक है। तो हम इधर 320 बार पे अपील करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपने कंप्रेसर को इसका एयर रिलीज चेक करना है। टाइट होना चाहिए, बैक पे टाइट होना चाहिए, ठीक हो गया। वाटर फ्लो चेक करना चाहिए, रूम टेम्परेचर चेक करना पड़े। और इसको चेक करते हैं ऑन करके। ये टेम्परेचर है और इसका तकरीबन 220 इसने फिल कर लिया, ठीक है। और अब इसको हम चेक करेंगे फील्ड में और इसको ज़ीरो करेंगे। तो ये थी जी दोस्तों फिलिंग। बहुत आसान होता है। इसको चलती हालत में भी आप रिलीज़ कर सकते हैं, स्टॉप करके भी, लेकिन बेस्ट ये होगा कि आप इसको चलती हालत में रिलीज़ कर दें। मॉइस्चर होगी वो निकल जाएगी और कंप्रेसर के ऊपर लोड नहीं आएगा। शुक्रिया दोस्तों। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी बताएं कि ये ट्यूशन ब्रांड कैसे चलता है, क्योंकि हम पाकिस्तान की जितनी भी है पाकिस्तान से रिलेटेड हंटिंग या स्टॉक को हमने प्रमोट करना है। तो आप सब शेयर करेंगे वीडियो को और लाइक करेंगे तो तभी प्रमोट होगा और दोस्तों को जिनको गाइडलाइन चाहिए उनको भी मदद मिलेगी कि ये कैसे चलाते हैं।